सर्दी आते ही छोटे बच्चे बैड कोल्ड कफ में जकड़ जाते हैं। आज आपको एक ऐसी रेसिपी बताऊंगा जिसको यूज करने के बाद आपको रेसिपी को धन्यवाद अदा करना पड़ेगा और ये सर्दी आपके छोटे बच्चों की बहुत अच्छी निकलने वाली है। आपको 4-5 पान के पत्ते आपको लेने हैं, थोड़े उनके टुकड़े करके उसको क्रश कर लेना है, थोड़ा कूट लेना है। कूटने के बाद में 1 गिलास पानी में डालिए और एक छोटा सा टुकड़ा जैगरी का, गुड़ का भी आप डाल दीजिए और उसको बॉईल करिए। और जब फर्स्ट बॉईल, पहला बॉईल जब आ जाए उसके बाद में आप उसको बंद कर दीजिए और फिर उसको छान लीजिए। छानने के बाद में थोड़ा थोड़ा करके बच्चे को दिन में 3-4 बार आप उसको दीजिए। उसको थोड़ा थोड़ा आप गर्म कर सकते हैं और ऐसा अगर आप करते हैं तो कंप्लीटली 2 डेज के अंदर बच्चे को जो बैड कोल्ड कफ से जकड़ा हुआ था वो पूरा ठीक हो जाता है।